एक जमाने की बात है, एक बर्फ की फैक्ट्री में एक मजलूम मुर्गी मजदूरी किया करती थी। इस फैक्ट्री का मालिक एक निहायत जालिम और लालची कुत्ता था। वो दिन भर इस बेचारी मुर्गी से बर्फ के भारी टुकड़े उठवाता रहता, से एक लम्हा भी आराम न करने देता। शदीद सर्दी में मुसलसल काम करने की वजह से मुर्गी के पर झड़ चुके थे और उसके नाजुक पैरों से खून रिसने लगा था। मुर्गी का एक नन्हा सा चूजा था जो सर्दी से बुरी तरह कांप रहा था। वो बीमार पड़ चुका था और उसकी हालत दिन बदन खराब होती जा रही थी। एक दिन मुर्गी ने आंसू भरी आंखों से कुत्ते से इल्तिजा की, मालिक, खुदा के लिए मेरे बच्चे को बस थोड़ी देर हीटर के पास बैठने दे, वो सर्दी से मर जाएगा। लेकिन इस जालिम कुत्ते का दिल ना पुसीजा। उसने गुस्से में आकर हीटर को जोर से लात मारकर दूर फेंक दिया और बेरहमी से मुर्गी को घसीटते हुए बर्फ से भरे गहरे टैंक में धकेल दिया। वो कहा लगाकर बोला, तुझे गर्मी चाहिए थी ना, अब इसी बर्फीले पानी में मजा ले। बर्फीले पानी में जाते ही मुर्गी का जिस्म सुन्न होने लगा। इसकी सांसें धीरे धीरे रुकने लगी। इसने आखिरी बार बाहर खड़े अपने रोते हुए बच्चे की तरफ देखा और फिर हमेशा के लिए खामोश हो गई। चंद लम्हों में वो इसी पानी में जिमकर बर्फ की एक बेजान मूर्ति बन गई। वो नन्हा चूजा अपनी माँ को इस हालत में देखकर टूट गया। इसकी आंखों से ऐसे आंसू बहे जैसे खून के कतरे हों। वक्त गुजरता गया। कुछ महीनों बाद वही कमजोर चूजा एक ताकतवर और खौफनाक मुर्गा बन चुका था। इसके दिल में अपनी माँ के लिए इंसाफ की आग भड़क रही थी। एक रात जब कुत्ता अपने आरामदेह कमरे में गहरी नींद सो रहा था, मुर्गा चुपके से आया। उसने बाहर से कमरे का दरवाजा बंद कर दिया और फैक्ट्री के बड़े फ्रीजर की ठंडी हवा का रुख सीधा कुत्ते के कमरे की तरफ मोड़ दिया। चंद ही लम्हों में कमरे का दर्जाए हरारत मंफी में चला गया। कुत्ता सर्दी से कांपता हुआ जाग उठा। इसने दरवाजा पीटा, चीखा, मदद के लिए पुकारा, मगर अब कोई सुनने वाला न था। बाहर खड़ा मुर्गा खामोशी से शीशे के पार उसे देख रहा था। आहिस्ता आहिस्ता कुत्ते की रगों में खून जिम गया और वो भी इसी तरह तड़प तड़प कर बर्फ का एक पतला बन गया, जैसे इसने मुर्गी के साथ किया था। अगली सुबह मुर्गा अंदर दाखिल हुआ। इसने हथौड़ा उठाया और एक ही वार में इस बर्फ बने कुत्ते को चिकनाचूर कर दिया। यूं उसने अपनी माँ के आंसुओं का दर्दनाक मगर मुकम्मल बदला ले लिया।